ऐसा कौन सा पक्षी है जो अपने बच्चे को दूध पिलाता है? आपके ऑप्शन है ए कबूतर, बी कोयल, सी उल्लू, डी चमगादड़। जवाब जानने से पहले तिरंगे के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। आपका सही उत्तर है डी चमगादड़। ऐसे ही मजेदार और रोचक सामान्य ज्ञान के वीडियो देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना न भूलें।